हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप। ब्यूटीफुल रेसिपीज़ हिंदी में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, सर्दी का मौसम है। सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ ये तो होना ही है, लेकिन इस पर इलाज तो करना पड़ेगा। यही आज की अपनी रेसिपी है, अदरक लहसुन का जाम। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकॉन भी प्रेस करना। तो वीडियो को शुरुआत करते हैं। यहाँ हमें लेना है अदरक, साथ में हमें लेना है बीटरूट, ये मीडियम साइज़ का बीटरूट है, और लहसुन। लहसुन हमें या तो फ्राई करके लेना है या तो तवे पर गरम करके ही लेना है, कच्चा बिल्कुल नहीं लेना है। तो यहाँ मैंने ये अदरक अच्छे से धोकर सुखा दिया है। अब हमें यहाँ इसके छिलके निकालना है। आप चम्मच से या कोई चाकू से इसके छिलके निकाल सकते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ इसके छिलके निकाले हुए हैं, जितना हो सके उतने निकाल दिए हैं। आप चाहे तो लहसुन के साथ इसको भी तवे पर गरम कर सकते हो। तो ये अदरक मैंने यहाँ हाफ बाउल ले लिया है, ग्राम में ये 60 ग्राम होगा। अब लहसुन की कलियाँ भी हमें तवे पर अच्छे से गरम करनी है, कच्चा आप खा नहीं सकोगे और जाम में कच्चे लहसुन की स्मेल भी आ जाएगी, इसलिए इसको अच्छे से फ्राई करके या गरम करके ही लेना है। अगर आपको लहसुन पसंद नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, नहीं तो आप कम मात्रा में भी इसको ले सकते हैं। तो यहाँ मैंने ये 1/4 बाउल मतलब अदरक के हाफ ले लिया है। तो ये सब चीज़ें अब हमें मिक्सर के जार में डालना है और अच्छे से पीस लेना है। यहाँ मैंने बीटरूट के टुकड़े भी ऐड किए हैं और हमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। तो ये देखिए, हमने यहाँ अच्छे से पीस लिया है, पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। यहाँ अब हमें गैस पर एक पैन को गर्म करने के लिए रखना है और पैन गर्म होते ही हमें यहाँ डालना है 1 से 2 चम्मच घी। आप चाहे तो कोई भी रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर सकते हो। घी गर्म होने के बाद हमने यहाँ जो लहसुन, अदरक और बीटरूट का मिश्रण तैयार किया हुआ है वो डालना है और घी में अच्छे से भूनना है। तो लगभग 2 से 3 मिनट तक हमें इसे अच्छे से भूनना है। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना, अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकॉन भी प्रेस करना और मुझे कमेंट ज़रूर करना। तो 2 से 3 मिनट तक हमने यहाँ अच्छे से इसे भून लिया है। अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो यहाँ हमने ली है आधा चम्मच हल्दी। तो हल्दी को हम अब अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हल्दी को अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें यहाँ लेना है शक्कर मतलब शुगर। तो शुगर हमने यहाँ ली है 2 बाउल। अदरक और लहसुन थोड़ा तीखा होता है, इसलिए हमने यहाँ 2 बाउल शुगर ली है। आप चाहे तो थोड़ा कम भी कर सकते हो, लेकिन 2 से ज़्यादा मत लो। तो अब देखो, जैसे जैसे ये शुगर अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो ये मिश्रण पतला हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपको तो पता ही होगा, अदरक और लहसुन का यूज़ खांसी और सर्दी का इलाज करने के लिए किया जाता है। तो ये देखिए, अब शुगर इसमें अच्छे से मिक्स हो गई है, 2 से 3 मिनट तक हो गए हैं। अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करते हैं। तो हमें यहाँ लेना है 1 से 2 चम्मच हनी मतलब शहद। ये भी हमें अच्छे से इसमें मिक्स करना है। तो फ्रेंड्स, इसका कलर देखो कितना अच्छा आया है ना। हमने इसमें कोई केमिकल कलर भी यूज़ नहीं किया है और करने की ज़रूरत भी नहीं है। ये नेचुरली बीटरूट का कलर आया है। और ये जो बीटरूट है देखिए कितना अच्छा कलर देता है, साथ में टेस्ट भी अच्छा देता है और हमारे खून की मात्रा की मतलब हीमोग्लोबिन भी बढ़ाता है। अब देखो, हमने यहाँ 2 चम्मच नींबू का रस ऐड किया है, मतलब आधे नींबू का रस हमने यहाँ ऐड किया है। इसको भी अच्छे से मिक्स करना है। आप चाहे तो यहाँ इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको पता है पुराने ज़माने में बच्चों के गले में लहसुन की माला पहनी जाती थी जब उनको सर्दी खांसी हो जाती थी, क्योंकि लहसुन के स्मेल से ही इस बच्चों की सर्दी ठीक हो जाती थी। मतलब लहसुन इतना फ़ायदेमंद होता है सर्दी के इलाज के लिए। अब ये देखिए, हमारा जैम तैयार हो रहा है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा लग रहा है। और इसमें जो हमने अदरक, लहसुन, हल्दी, शहद, नींबू ये जो ऐड किए हुए हैं, वो सब सर्दी, जुकाम, खांसी
कफ के इलाज के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। और जो बीटरूट ऐड किया है वो कलर टेस्ट के साथ भी हीमोग्लोबिन को भी बढ़ाता है। तो ऐसे गुणों से भरे हुए इंग्रेडिएंट के साथ हमारा जैम तैयार हो रहा है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ करते हैं, क्योंकि जब ये ठंडा हो जाएगा तो और गाढ़ा हो जाएगा। तो हमें यहाँ इसी कंसिस्टेंसी में ही रखना है। तो अब देखो, ये मैंने सर्विंग बाउल में लिया है और इसका कलर, टेस्ट और गुणों से भरा हुआ ये जैम है। मैंने यहाँ ब्रेड को लगाया है। आप चाहे तो रोटी के साथ भी खा सकते हैं, नहीं तो एक एक चम्मच खा सकते हैं। लेकिन यहाँ याद रखना, लहसुन हमें भुना हुआ या फ्राई करके ही लेना है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी है हमारी आज की वीडियो, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। साथ में वीडियो को एक लाइक भी करना, अपने चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकॉन प्रेस करना। अब मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक ये रेसिपी एंजॉय करना।